वीडियो अच्छा लगे खाना बना दूं, खाएगा ना? नहीं मैं नहीं खाऊंगा, आप सो जाओ। पक्का ना? रात में मत बोलना कि भूख लगी है। हाँ नहीं बनाओ, मैं नहीं खाऊंगा, आप सो जाओ सो जाओ। क्या बात वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तुझे सब है पता है ना माँ, तुझे सब है पता। बहुत बढ़िया, बहुत इतनी घटिया सब्जी क्यों बना दी?